हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग सनोर का मतलब क्या होता है जानेंगे। सनोर का मतलब होता है खर्राटा, खर्राटा लेना, सोते समय नाक से आवाज निकालना। अब चलिए इसके एग्जाम्पल से इसको और अच्छी तरह समझते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है हिज सनोर, उसके खर्राटे ने डिस्टर्ब्ड आवर स्लीप, हमारी नींद खराब कर दी। तो पूरे सेंटेंस का मतलब हुआ उसके खर्राटे ने हमारी नींद खराब कर दी। नेक्स्ट एग्जाम्पल है ही सुन फेल एस्लीप, वह जल्द ही सो गया। एंड बिगेन टू स्नोर, और खर्राटे लेने लगा। तो पूरे सेंटेंस का मतलब हुआ वह जल्द ही सो गया और खर्राटे लेने लगा।